सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। सो ये है हमारा व्लॉग 3, मतलब हम कर रहे हैं आज अपना तीसरा व्लॉग। और हम लोग मतलब क्या करने वाले हैं, आई थिंक आज मैं अभी जस्ट अपने जॉब से वापस आया हूँ और अब घूमूंगा थोड़ा सा, फिर आप लोगों को भी कुछ दिखाऊंगा। रास्ते मैं एक दोस्त से मिलने जाऊंगा, तो जाते जाते रास्ते में आप लोगों को के लिए व्लॉग भी बनाते जाऊंगा। ये सोचा मैंने, तो मैं कैमरा निकाल लिया और व्लॉग बनाने लगा। और कुछ देख सकते हो, आज का मौसम है कुछ ऐसा, मतलब बादल है, आज भी बादल है, बट धूप भी है थोड़ी बहुत। एंड हम चले हुए हैं, मतलब देखते हैं कब तक पहुंचते हैं। तैयारी तो जल्दी पहुंचने की है और बाकी मतलब आगे मिलते हैं आप लोगों से, जहाँ भी मैं नेक्स्ट क्लिप रिकॉर्ड करूँ वहाँ मिलते हैं। तो मुझे तुम लोगों को कुछ दिखाना था। अब जब तक हम लोग वहाँ पे पहुँचते हैं तब तक मैं तुम लोगों से थोड़ी बातें कर लेता हूँ, ताकि हमारे बीच अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाए और मुझे बहुत टाइम भी मिल जाए। तो मतलब कि यार वही, मैं चलता जा रहा था तो मुझे रास्ते में कुछ ज़्यादा ही ख़तरनाक चीज़ दिखी, तो मैंने सोचा तुम लोगों को भी दिखाना चाहिए। तो ये देखो, ये बीच रोड में लैंडस्लाइड हो रखा है। इससे पहले मैं इधर था, इधर पार वाली साइड, ये जो खंबा दिख रहा है उधर था। उस समय ये लैंडस्लाइड हुआ है, ठीक है, ये वाला लैंडस्लाइड उस समय हुआ है। और देख लो तुम कितना बड़ा लैंडस्लाइड है, पूरी रोड कवर हो चुकी है। यहाँ से थोड़ा सा रास्ता बचा हुआ है, बाकी कुछ भी नहीं है। तो इसीलिए बोलते हैं भाई लोग, बच के चलने का, ज़्यादा फ़ोन नहीं देखने का, कहीं गांड मर सकती है तुम्हारी कहीं भी। यार तो मैं बहुत देर से चल रहा हूँ, मुझे ऑलमोस्ट 1.5 घंटा हो गया है चलते चलते। अब मुझे भूख सी भी लगने लगी है, तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ सामने एक दुकान है, थोड़ा दूर है, मतलब 2 मोड़ के बाद आएगी, वहाँ से कुछ खाने के लिए ले लूँ यार, खाने या पीने के लिए बहुत भूख लग रही है। तो चलते हैं वहाँ, कुछ लेते हैं फिर। भाई लोग यार, मैं उस दुकान पे खाने के लिए सामान ले आया था, बट मेरा खाने का मन नहीं किया। सो इसीलिए मैं सोचा कि चलो अपने फ्रेंड के घर पहुंच के कुछ खाया जाएगा। तो मैं उसके घर भी अब शायद 20 मिनट में पहुंच जाऊंगा, तो इसलिए मैंने सोचा आप लोगों को बता दूं। और क्या बोलते हैं उसका नाम, तो हाँ सॉरी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से किसी दूसरे व्लॉग में किसी और दिन।